IS 250 है लेक्सिस। गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। इसका सिक्योरिटी लाइट ब्लिंक कर रहा है। ये सिक्योरिटी लाइट ब्लिंक कर रहा है। इग्निशन स्विच ऑन है लेकिन सिक्योरिटी लाइट ब्लिंक कर रहा है। अब हम इसको स्टार्ट करने की कोशिश करेंगे। ये ग्रीन हो गया ब्रेक पकड़ने से। अभी स्टार्ट करते कुछ नहीं होता है, स्टार्ट नहीं ले रहा है। इग्निशन स्विच ऑन होता है, ये इग्निशन स्विच ऑन है लेकिन सेल्फ नहीं ले रहा है। अभी स्टार्टर के ऊपर नहीं जाएंगे क्योंकि इसका सिक्योरिटी लाइट ऑन है। ये सिक्योरिटी लाइट ऑन है। अभी सबसे पहले हम इसको स्कैन करते हैं और कोड को अच्छी तरह रीड करके और इसका फॉल्ट ढूंढते हैं। फिर आप लोगों के साथ बाद में फॉल्ट शेयर करेंगे। ये इसका यही फॉल्ट है, तो इसके ऊपर तो पूरा वीडियो नहीं बना सकते हैं लेकिन फॉल्ट ज़रूर आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। पूरा वीडियो बनाने में तो बहुत टाइम लगेगा लेकिन इसको अभी हमने स्कैन किया। जो हमारे पास कोड निकला है वो कोड है B2281 B2288। ये दो कोड आ रहे हैं। इस कोड का मतलब है कि पावर सोर्स ECU जो है वो स्टीयरिंग लॉक ECU के साथ कनेक्ट नहीं हो रहा है। तो इसको पूरा चेक करते हैं एक एक वायर को और आप लोगों के साथ जहाँ पे फॉल्ट मिला वो शेयर करेंगे। तो अब हम आए हैं लैपटॉप में। ये जो कोड है B2288। तो हमारे पास दो कोड आ रहे थे B2288 और ये कोड B2281। तो हम लोग सबसे पहले B2288 देखते हैं। ये जो कोड है ये पावर सोर्स ECU के अंदर स्टोर है। तो ये पावर सोर्स ECU के अंदर स्टोर है। तो अभी हम इसको सर्च करते हैं। इसके अंदर हम सबसे पहले देखते हैं वायरिंग डायग्राम। तो इसका जो वायरिंग डायग्राम है ये जो है पावर सोर्स ECU है और ये जो है स्टीयरिंग लॉक ECU है। अभी इस कोड में सबसे पहले हमने क्या चेक करना है, ये जो पावर सोर्स ECU से 30 नंबर पिन है और स्टीयरिंग लॉक ECU में 5 नंबर पिन है। इसकी कंटिन्यूटी चेक करेंगे इस तारों के। ये जो पावर सोर्स ECU से स्टीयरिंग लॉक ECU में गया है, सबसे पहले हम इसकी कंटिन्यूटी चेक करते हैं। उसके बाद चेक करते हैं ग्राउंड। ये स्टीयरिंग लॉक ECU का ग्राउंड है। दो ग्राउंड है, एक पिन नंबर 1 है, एक पिन नंबर 2 है। और ये पावर सोर्स ECU का जो ग्राउंड है वो 6 नंबर पिन है। इसका ग्राउंड चेक करते हैं। तो इसने ये वायरिंग डायग्राम दिया है। तो हम इसको स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे और आप लोगों के साथ शेयर करेंगे कि आखिर ये गाड़ी में मसला क्या ऐसा आया। तो उसने सिर्फ बैटरी चार्ज किया और ये मसला आ गया। तो दोस्तों गाड़ी तो सब खोल दिया। ये जो है ये शिफ्ट कंट्रोल ECU है ये, और इसका जो पावर सोर्स कंट्रोल ECU है वो ये है। लोकेशन बताओ पावर सोर्स कंट्रोल। यहाँ इसका लोकेशन है दियो। तो कोड के मुताबिक इसका पिन नंबर 6 जो है वो ग्राउंड है। अभी हम इसमें ग्राउंड सबसे पहले चेक करेंगे पिन नंबर 6 में, और बाद में इसका जो पिन है पिन 8 इसमें ग्राउंड है। तो अभी हम ग्राउंड चेक करते हैं। तो सबसे पहले ग्राउंड पिन नंबर 6। तो इसमें ग्राउंड आ रहा है, ग्राउंड बिल्कुल सही है। अभी स्टीयरिंग लॉक ECU जो है ये ECU जो है ये शिफ्ट लॉक ECU है। शिफ्ट लॉक ECU
ये स्टीयरिंग लॉक इश्यू है। ये सब का इसके साथ कनेक्शन है डाटा लाइन के ज़रिए। तो अभी ये कोड सबसे पहले क्लियर करते हैं, क्योंकि गाड़ी क्रैंक नहीं हो रहा है, तो ये खुद बहुत क्लियर हो जाएगा। या इसका भी देखते हैं। तो अभी इसका ग्राउंड चेक करते हैं। ये 6 नंबर देखो, 6 नंबर में ग्राउंड देखो, ये वाइट और ब्लैक ये ग्राउंड है। इसमें 6 नंबर, ये 8 है। तो इसमें भी ग्राउंड आ रहा है, तो इसका ग्राउंड सही है। मेरे को ज़्यादा शक है ये शिफ्ट लॉक इश्यू के ऊपर, लेकिन हाँ फिर भी चेक करेंगे, इसको चेंज करेंगे, इंशाल्लाह गाड़ी बिल्कुल सही हो जाएगा। अभी एक दूसरा कंटिन्यूटी चेक करते हैं। इसका जो पिन नंबर 11 है, पिन नंबर 11 जो यहाँ पे आता है, येलो वायर है, और शिफ्ट ECU का पिन नंबर 5, इसका आपस में कंटिन्यूटी होना चाहिए। तो इसका कंटिन्यूटी भी आ रहा है, तो इसका वायरिंग सही है। अभी देखते हैं आगे प्रोसीजर और आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। ये इसका लोकेशन है, शिफ्ट लॉक ECU, स्टीयरिंग लॉक ECU अभी तक नहीं खोला। सबसे पहले इसको कंफर्म करते हैं, क्योंकि ये कोड डिलीट करने से भी नहीं जाता। तो दोस्तों ये पावर सोर्स कंट्रोल ECU है। अभी इसका ग्राउंड भी हमने चेक किया, ग्राउंड भी सही है। ये बोलते हैं बिलो 1 ohms, तो इसका ग्राउंड सही है। अभी ये शिफ्ट कंट्रोल का ECU का कनेक्टर है, तो इसको भी हमने चेक किया। 8 नंबर पिन और 8 नंबर का कंटिन्यूटी चेक किया पावर सोर्स ECU के। 8 नंबर जो है इसका ग्राउंड है, ये भी चेक किया ग्राउंड, और 11 नंबर पावर सोर्स ECU के साथ इसका कनेक्शन चेक किया, वो भी सही है। दोस्तों नेक्स्ट स्टेप में ये अभी बता रहा है कि डिस्कनेक्ट द शिफ्ट लॉक कंट्रोल ECU कनेक्टर, मेजर द रेजिस्टेंस अकॉर्डिंग टू द वैल्यू ऑफ द टेबल बिलो। ये कह रहा है कि ये शिफ्ट लॉक ECU का कनेक्टर आपने डिस्कनेक्ट करना है, और जो शिफ्ट लॉक ECU है उसका रेजिस्टेंस 11 और 8 नंबर पिन आपने चेक करना है कंटिन्यूटी। तो हमने इसको चेक किया, तो इसमें को जब कीप पार्किंग में होता है तो कोई कंटिन्यूटी नहीं आता है, इसमें लाजम कंटिन्यूटी आना चाहिए। तो 100% इसका शिफ्ट कंट्रोल ECU ख़राब है, जो मैं अभी लोकेशन आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। तो ये शिफ्ट लॉक कंट्रोल ECU ये ख़राब है। इसने ये नेक्स्ट स्टेप पे उसने बताया, ये पिन नंबर, ये ग्राउंड जो है 8 और पिन नंबर 11, ये लास्ट वाला पिन, इसका आपस में रेजिस्टेंस चेक करो जब आप गाड़ी को पार्किंग करेंगे। तो हमने अंदर से रेजिस्टेंस चेक किया वो पिन का, तो कोई कंटिन्यूटी नहीं आ रहा है, पार्किंग में कंटिन्यूटी आना चाहिए। तभी हम इसको रिप्लेस करेंगे और देखते हैं कि गाड़ी में कुछ फ़र्क आया कि नहीं आया। दोस्तों इसको खोल दिया, इसका ये पूरा खोल दिया। अभी देखते हैं कि क्या होता है। अभी इसके ऊपर थोड़ा हीट गन लगाते हैं। ये स्टीयरिंग लॉक ECU है, ये स्टीयरिंग लॉक इसे नहीं, सॉरी शिफ्ट कंट्रोल ECU। तो इसमें थोड़ा हीट गन लगा के हम पूरा सामान वापस लगा के फिर चेक करते हैं। तो अभी इसको हीट कर रहे हैं, बाद में चेक करते हैं कि काम सही हो गया कि नहीं। ये गाड़ी कभी कभी मामूली काम से सही हो जाता है। तो गाड़ी स्टार्ट हो गया, अभी सिक्योरिटी लाइट भी ऑफ हो गया। 100% मेरे को भी फॉल्ट मिला नहीं है।
हमने सिर्फ इसके ऊपर हीट गन लगाया, गाड़ी खुद बहुत सही हो गया। इसको बाहर निकाला, अभी गाड़ी सही हो गया। तो इतना काम करने के बाद भी 100% जो फॉल्ट है वो नहीं मिला। खुद बहुत सही हो गया, लेकिन शायद इसमें ECU में फॉल्ट होगा। हमने शिफ्ट कंट्रोल ECU में। वीडियो देखने का शुक्रिया।